सो हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दिस थर्ड एपिसोड ऑफ लव आरिफ मुसाफिर। और आप सोच रहे हैं कि मैं बाइकिंग का सारा सामान लिए किधर जा रहा हूँ। तो मैं जा रहा हूँ अपनी बाइक को रिसीव करने अपने मनास से को, जो कि कुछ इंजन ओवरऑइल में गया हुआ था MKBH ऑटोस पुराने एयरपोर्ट फ्लाइंग स्कूल के पास। अब आप सोच रहे हैं यार मैं तो बड़ा केयर करने वाला बंदा हूँ और बड़ा नॉलेजेबल बंदा हूँ इस मामले में, तो ये क्या हो गया। तो अगर आप मुझे इंस्टा पर फॉलो करते हैं आपको पता होगा मैंने इस बारे में जिक्र किया था कि उसकी कोई सील लीक थी। अब वो किस वजह से थी ये तो हमें हमारे डॉक्टर साहब ही बताएंगे जो हमारे मैकेनिक हैं। तो उस वजह से कहीं ऑयल लीक होता रहा। मैं समझता रिंग पिस्टन का काम आने का छोड़ो यार, बाद में करेंगे, अभी पैसे ही नहीं है, बजट थोड़ा डाउन था हमारा। तो हुआ कुछ यूँ कि वो चक्कर नहीं था, वो कोई सील ही लीक थी और एंड ऑफ द डे कनेक्टिंग रॉड हमारा जवाब दे गया। तो फिर मैंने कुछ सामान मंगवाया अपने बहुत अच्छे मित्र हैं मेरे लाहौर में, उमर दराज खान, उनसे, बिकॉज यहाँ से मंगवाता तो मैंने नंगा हो जाना। तो फिर वो बाइक ओवर हॉलिंग के लिए दिया था, अब वो हो गया तो मैं रिसीव करने जा रहा हूँ। तो रास्ते में जो कुछ होगा वो आपको दिखाएंगे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट वगैरह मैं इतना आपको नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि ख़वातीन भी होती हैं, और आपको डॉक्टर से मिलवाएंगे, अपने दोस्त को वेब से मिलवाएंगे। ये सबसे अच्छे हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद में मेंटेनेंस के हवाले से और रेस्टोरेशन वगैरह। वरना यामाहा का सर्विस सेंटर मेरे घर से सिर्फ 2 किलोमीटर और ये मुझे 24 किलोमीटर पड़ते हैं। लेकिन बात यही है कि जिस तरह आप मरीज़ को डॉक्टर भी जितना मर्जी दूर अच्छे डॉक्टर के पास ही लेके जाते हैं, तो इसी तरह मैं भी उन्हीं के पास लेके जाता हूँ। और वो बाय प्रोफेशन भी डॉक्टर हैं, डॉक्टर इमरान नाम है उनका। तो मेरे जानने वाले भी हैं, दोस्त के वालिद साहब भी हैं और बहुत अच्छे मैकेनिक भी हैं। तो चलिए सफ़र का आगाज़ करते हैं और आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह आगे। स्टे ट्यून्ड। फाइनली कराची कहीं पहुंच गए हैं और आगे का सफ़र यहाँ से आगाज़ करेंगे। अगले आगे के सफ़र का 120 नंबर वैन में बैठेंगे, प्रिंस हॉस्पिटल से होते हुए सीधा ब्लू लाइन बस में बैठ के कोराल चौक, तो वहाँ से 21 नंबर मिल गई या कोई और जुगाड़ लगा के शॉप तक हम पहुँच जाएंगे। सो आप सोच रहे हो कि मैंने राइडिंग जैकेट पहनी थी, उतार क्यों दी? तो जी अगर मैं राइडिंग जैकेट पहने रखता ना, तो जिस हिसाब से गर्मी चल रही है तो मैंने 7 अप हो जाना था। अच्छा, मौसम तो ठंडा इस्लामाबाद का, लेकिन रात को अभी अगर आप इस तरह का कुछ करने की कोशिश करेंगे तो आप 7 अप हो जाएंगे। बहरहाल रात के मैंने बंदोबस्त रखा हुआ बैग में, तो इंशाल्लाह आपसे आगे मुलाकात होगी। फिर तक सांस बहुत चढ़ा हुआ है, पता नहीं क्यों सांस आ भी ठीक नहीं रहा। सो इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं आगे, तब तक करिए स्टे ट्यून्ड। तो जी फाइनली हम पहुंच गए पिम्स अस्पताल और अब बैठेंगे ब्लू लाइन बस में। सफ़र माशाल्लाह बेहतरीन रहा, लेकिन ये है कि अभी और थोड़ा रहता है, सांस का थोड़ा सा मसला चल रहा है एक साइड से, बाकी दूसरी साइड से ठीक आ रहा है। और ये है कि 120 वाले जो थे उन्होंने एक दो फ्रंट पे जगह मिली। आज आपके भाई की किस्मत अच्छी, सुजुकी तक भी में खाली जगह मिली है, G11 से कराची कंपनी तक। और अभी इंशाल्लाह ब्लू लाइन में भी सीट की उम्मीद है, बस खाली आ रही है। सो आगे का सफ़र आपको इंशाल्लाह आगे दिखाते हैं। सो स्टे ट्यून्ड। 15 minutes later. तो जी फाइनली हम पहुँच जाए हैं गंगाल। अब यहाँ से आके जाएंगे डॉक्टर साहब के शॉप की तरफ। सफ़र अच्छा रहा लेकिन रश बहुत था तो मैंने रिकॉर्डिंग नहीं की ज़्यादा। तो आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह उधर जाके। स्टे ट्यून्ड। जी आपके भाई की हालत हो गई है टाइट, क्योंकि अभी हम सांस की तरफ से थोड़ा इशू आ रहा है। फाइनली पहुंच आए हैं फ्लाइंग स्कूल के पास। तो होलिये से भी हम जहाज़ उड़ाने के मोड में थे लेकिन ऐसा वैसा कुछ नहीं है। तो नीचे चलते हैं MKBH पे, फिर सारा सीन आपको वहाँ का दिखाते हैं। फाइनली पहुँच आए हैं MKBH पे और अभी चूँकि डॉक्टर साहब मसरूफ़ हैं तो वो फ्री होते हैं, तो अपना बाइक इनसे कलेक्ट करते हैं और आगे का शोल आपको दिखाते हैं। बाय द वे इनकी लोकेशन है फ्लाइंग स्कूल के पास एक हाई स्कूल पंप आता है ऊपर, आप देख सकते हैं। इससे पहले नीचे गली है और यहाँ से होकर अगर आप आएंगे तो ये सेकंड शॉप है। लें जी ये हमने उसकी खुराक उठा ली है पंप से, इसमें पेट्रोल है। अब जाके डालेंगे क्योंकि हमने जब दी थी तो पेट्रोल कोई आधे लीटर से भी कम था। बाकी पेट्रोल आकर डलवाएंगे क्योंकि हमारे पास और कोई वक्ती कैनिस्टर वगैरह था नहीं, तो बाकी पेट्रोल फिर आकर डलवाते हैं। सो स्टे ट्यून्ड। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। फर्स्ट स्टार्टर फाइनली ये आ गया। मैं नाश्ते और बहुत ही गंदी हालत में है, तो अभी इसकी कराते हैं, इसको वॉश कराते हैं और भी एक दो काम है करते हैं। यार एक्सपेन खड़ा है आपके सामने। तो अभी हमारा सारा खाता क्लियर हो गया है। खाता क्लियर से मराद है साहब, हमने क्लियर कर दिया डॉक्टर साहब का। तो अब निकलते हैं
अपनी मंजिल की जानिब, अगली मंजिल की जानिब। चलें जी, फाइनली आपका भरा पहुँच गया है लाल कुर्ती के पास। ये आपका CSD वाला इशारा आ गया तकरीबन। मेरा राइट में मनहूस PC होटल है, जिधर एक्सपो में जा रहा था, तो मेरा ये कनेक्टिंग रॉड 7 अप हो गया था। और इन कनेक्टिंग रॉड का इंजन एक तरीके हो गया था, क्योंकि कनेक्टिंग रॉड भी टाइमिंग बेल्ट वाला काम जो गाड़ी में करता है, टाइमिंग बेल्ट वही कनेक्टिंग रॉड मोटरसाइकिल में करता है। तो आप सोच रहे हो लाल कुर्ती क्या करने जा रहा हूँ जी, कोई शादी कोई ड्रेस लेने? ना जी, ऐसा कोई सीन नहीं है। अभी हम जा रहे हैं व्हील बैलेंसिंग कराने उस्ताद जॉनसन के पास। ये बड़े पुराने हैं, क्रिश्चियन है, लेकिन काम बहुत अच्छा करते हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद में आप जिस मर्जी से करा लें, आपको शर्त लगा के कहना व्हील बैलेंसिंग। कभी आपको बाइक की चाल में फ़र्क महसूस नहीं होगा, बाइक फिर भी आपका ऐसा चल रहा होगा जैसे उसको पोलियो हुआ है, लेकिन इनसे काम करवा के बाइक वाकई सही चलता है। और जी अल्लाह भला करे उस बंदे का जिसने मुझे ब्रेक एडजस्टमेंट करके दी है नए ब्रेक शूज़ के साथ। ब्रेक ऐसी हो गई है, मैं कहता हूँ जैसे ABS, मज़ा आ रहा है। ये जी थोड़ा बहुत रश है, बाइक का ज़्यादा मार नहीं सकते, अभी रनिंग में है। 1000 के बाद इसका सही पोटेंशियल चेक होगा। रनिंग का या ब्रेक इन पीरियड का एक ही चीज़ होती है। और कि आगे भरा को इधर अंदर से रास्ता कोई नहीं आता, हमने एक जुगाड़ी रास्ता निकाला है कि हम मार्केट से हमेशा लेफ़्ट लेके मेन पे चढ़ के आकर थी होटल लेके आ जाते हैं APS वगैरह के सामने से। तो RPM 4 से नीचे ही रख रहा हूँ, 4.5 कभी कभी हो जाता है, लेकिन उससे नीचे ही रखता हूँ क्योंकि रनिंग में और ये ठीक ठाक ओवर हीट होगा। बाइक अभी तकरीबन 8 किलोमीटर चल चुका है। फ्यूल गेज होना चाहिए, फ्यूल है। ये फ्यूल गेज इन मोटरसाइकिलों की एक्यूरेट नहीं होती। जो आपके सुपर बाइक्स वगैरह हैं या आपके एडवेंचर टूरिंग के बड़े बाइक्स हैं, उनकी अक्सर ठीक होती है। बाकी मेरे पास प्रॉपर माइक नहीं है, तो अगर आपको आवाज़ ऊंची आ रही है तो उसके लिए माजरत। अब ये बड़ा मसला है, पिंडी में इसी तरह आपके क्लच प्लेटें 7 अप होती हैं। यहाँ रश बहुत ही कुत्ता किस्म का होता है, और ये ख़ास तौर पे लाल कुर्ती, टेंच फाटा, मरी रोड, सदर से ग्वाल मंडी जाते हैं, बड़ा अजाब है। अभी आपके भाई ने स्प्रे कैन पकड़ना है ग्वाल मंडी से, तो सही अभी तवा लगेगा। बहरहाल निकल आए रश से। वायरिंग का कुछ ही मसला है इसमें थोड़ा बहुत। हॉर्न जैसे आप देख सकते हैं नहीं चल रहे, फिटिंग उनकी जुगाड़ी हुई है, और क्लच स्विच को रोला कर रहा है। क्लच स्विच की वजह से मैं ज़्यादा तंग हो रहा हूँ, बाकी चीज़ों की वजह से इतना नहीं। तो इसके कल्चरल हैं जी अली भाई, क्योंकि वायरिंग का काम अली भाई करते हैं, डॉक्टर साहब नहीं करता। तो जाके सबसे पहले अली भाई को पकड़ते हैं इसके बाद कि भाईजान ये क्या आपने किया है। तो अगली मंजिल अली भाई है, उससे पहले ज़रा हम पता नहीं ये क्या हो गया। हाँ, तो उसके पहले हम ज़रा व्हील बैलेंसिंग करा लें। और अली भाई भी यहाँ से 20 किलोमीटर है। तो आज कहते हैं हेक्टिक तो है, लेकिन इसमें मज़ा बहुत आएगा। मैं कहता हूँ जी दिन में जितनी मर्जी थकावट हो, अगर उसके एंड में रिजल्ट अच्छा मिल रहा है आपको, जैसे बाइक की चाल में फ़र्क आ जाएगा व्हील बैलेंसिंग के बाद, और इलेक्ट्रिकल काम करवाने के बाद इलेक्ट्रिकल इश्यूज रिजॉल्व हो जाएंगे, तो दिन बड़ा प्रोडक्टिव और बड़े मज़े का गुजर जाता है। वरना फालतू कामों में आप टाइम ज़ाया करते रहें, गप्पे लगाना लोगों के साथ, ये वो, या चलो गप्पे लगाने में मज़ा ही आता है, लेकिन ये है कि अगर आप और यानी प्रोडक्टिव दिन ना गुजरे। जैसे एक दफ़ा मैं आया था, डॉक्टर साहब कहीं मसरूफ़ थे, तो मैं ऐसे ही चला गया, वो दिन मेरा बड़ा बुरा गुजरा था। लेकिन जी अल्लाह की उम्मीद थी और अल्लाह का शुक्र है, दिन आज का आपके भाई का ठीक जा रहा है। ब्लॉग मैंने वर्कशॉप से निकलते साथ नहीं शुरू किया, क्योंकि मैंने 2-3 काम करने, फ्यूज वगैरह डलवाना था, तो मैंने कहा बोर ना करूँ ब्लॉग लंबा करके। अभी बस व्हील बैलेंसिंग करेंगे, थोड़ी सी गपशप लगाऊंगा आपके साथ, फिर व्लॉग बंद कर दूँगा, क्योंकि फिर इलेक्ट्रिकल काम और भी बहुत सारे काम दिखा के व्लॉग लंबा हो जाता है, जो आप लोग पसंद नहीं करते। सो हम तकरीबन लाल कुर्ती पहुँच आए हैं, सो स्टे ट्यून्ड। तो फाइनली आज व्लॉग को अब करते हैं यहाँ पर एंड। आज का दिन बहुत अच्छा रहा, छोटे मोटे काफ़ी काम हो गए। व्हील बैलेंसिंग का मैंने प्रोसेस इसलिए दिखाया क्योंकि वो काफ़ी इरिटेटिंग हो जाता है एक ही चीज़ को देखना बार बार, वो काफ़ी लंबा प्रोसेस था और वहाँ पे रश भी था। तो बाकी फिर मैंने ये लाइट के बोल्ट्स गिरे हुए थे, ये ले लिए नवाज़ हार्डवेयर गोपाल मंडी से, और इसके अलावा और भी बहुत कुछ था। और वो एक तार उतरी हुई थी, वो मैंने वापस लगाई है, उसकी वजह से तो जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम वो रिस्टोर हो गया सारा। बाकी अब वॉशिंग और डिटेलिंग सुबह ही करूँगा, मैं थक गया हूँ, खाना वगैरह खाऊँगा, ब्रेक एडजस्टमेंट थोड़ी बहुत करवानी, वो करवा के बस। सो अभी मैं जा रहा हूँ GT रोड से घर की तरफ, एक पेशावर रोड। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह किसी और ब्लॉग में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।